वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एक और न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो में जो अपने ब्लूटूथ वायरलेस जो रहते हैं आपके पास, उसमें जो है काफ़ी प्रॉब्लम होती है बंदों को कि पहले हम जब लेते हैं तो एक तरफ का ख़राब होता है, फिर थोड़े दिन के बाद फिर दूसरे तरफ का भी ख़राब होता है। तो ये ईयरफोन में भी जो है ऐसे ही कुछ प्रॉब्लम है। तो आज इस वीडियो में पूरा आपको मैं डिटेल्स में बतलाऊँगा कि इसको जो है अगर ख़राब होता है तो इसको कैसे रिपेयर करें। एक बार मैं आपको बतला देता हूँ, आवाज़ सुना देता हूँ। मैं जो इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो को यार लाइक करो, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाना। काफ़ी बंदे जो है मेरी वीडियो देखकर चले जा रहे हो, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये तरफ का देखिए दोस्तों, ये तरफ का जो है नहीं आ रहा है आवाज़, आपको आवाज़ आ रही होगी, और ये तरफ का जो है इसमें आ रही है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको आवाज़ आ रही होगी और इसमें जो है नहीं आ रही है। आप देखिए, ये अच्छा है और ये ख़राब है, और ये जो है इससे यहाँ से कनेक्टेड है। तो आज मैं आपको बतलाऊँगा कि इसमें जो है कैसा रिपेयर करें। तो अभी मैं टॉर्च ऑन कर लिया हूँ। सॉरी, मैं भूल चुका था कि टॉर्च बंद थी। तो अभी इसको मैं ऑफ़ कर देता हूँ। आप भी जो है दोस्तों, अगर ये वीडियो देखोगे तो आपका कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आप जो है इसको आसानी से सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हो। तो इसको मैं एक बार ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है इसका मदरबोर्ड है, यानी हम जैसा मोबाइल्स में मदरबोर्ड रखते हैं, इसका भी एक मदरबोर्ड रहता है। और इसमें जो है बैटरी रहती है। जी हाँ दोस्तों, इसमें बैटरी रहती है और इसमें जो है इसका मदरबोर्ड रहता है, यानी इसके फंक्शंस रहते हैं। तो अभी हम जो है दोस्तों इसको देख रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इस वाली आईसी में जो है कुछ डस्ट है। आपको मैं अच्छे से बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है थोड़ा सा जो है कुछ वाटर डैमेज लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर और यहाँ पर, बस यहाँ पर ही जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ आईसी के पास वाटर डैमेज है। तो एक बार हम जो है इसको क्लीन करके देखेंगे कि मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई ये क्लीन करने से ही जो है प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ऐसा नहीं। एक बार क्लीन करके भी आप देख लीजिए, शायद उससे भी जो है कुछ डस्ट वगैरह आने की वजह से जो है आवाज़ नहीं आती है। तो इसके लिए जो है आप पेट्रोल भी ले सकते हो, या नहीं तो थिनर भी यूज़ कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही जो है वीडियोस लाते रहूँगा आप लोगों के लिए। और काफ़ी बंदे जो है मेरी वीडियोस पसंद भी कर रहे हैं। और यहाँ पर जो है थोड़ा सा जो है अपन इसको साफ़ कर देते हैं, और इस वाली आईसी को जो है अच्छे से साफ़ करेंगे। आप भी जो है दोस्तों अच्छे से साफ़ कीजिए। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है मैं इसको साफ़ करा हूँ, मगर इसमें ब्लैक कलर का एक कुछ पानी पानी लग रहा है। तो इसको मैं इसकी मदद से जो है अगर थिनर से अगर नहीं हो रहा है तो आप जो है ऐसा भी करके जो है साफ़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं, इसको मैं जो है साफ़ कर दिया हूँ। तो अभी मैं जो है इसको देखूँगा, शायद मेरा जहाँ तक ख्याल है अभी तक भी जो है रिपेयर नहीं हुआ होगा। या ब्लूटूथ जो है बंद है, इसको मैं कनेक्टेड कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको आवाज़ आ रही होगी। मैं जो स्पीकर के पास लेकर आ रहा हूँ, शायद कॉपीराइट ना पड़ जाए। आप देखिए, और ये भी जो है आ रहा है।
और ये भी जो है, दोनों में भी जो है दोस्तों साउंड आ रहा है, यानी हमारा जो है शायद ये पानी में गया होगा, इसीलिए जो है ऐसा प्रॉब्लम आया है। तो आप भी जो है दोस्तों ऐसे ही रिपेयर कीजिए। मैं तो आपको पहले ही बोला हूँ कि भाई आप जो है इस पे ही डिपेंड मत रहिए, यानी आप साफ़ करते ही जो है ठीक हो जाएगा। कुछ प्रॉब्लम भी रहती है जिससे आईसी का, या नहीं तो ये जो आपको नज़र आ रहे होंगे कनेक्टर्स इसके, इसमें भी जो है कुछ प्रॉब्लम होने के चांसेस रहते हैं। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी दोस्तों, उम्मीद करूँगा ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। और मैं आपको एक बात बताता हूँ कि हर ईयरफोन का जो है ऐसे ही इलाज नहीं रहता है। शायद ये जो है पानी में गया था, आप देख सकते हैं इसकी आईसी जो है अब थोड़ी सी साफ़ हो चुकी है, ये देखिए दोस्तों। तो उम्मीद करूँगा ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। पसंद आई हो तो या लाइक करो, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाना। तो काफ़ी बंदे जो है मेरी वीडियो देख कर चले जा रहे हैं यार, प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही जो है वीडियोस लाते रहूँगा आप लोगों के लिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग मी।